क्या आपका बच्चा रात में दांत पीसता है और इसके लिए आप सिर्फ पेट में कीड़े होने की दवा दे रहे हैं? तो पेरेंट्स, ये वीडियो आपके लिए है। दांत पीसना, जिसको हम ब्रुक्सिज्म कहते हैं, इसका सबसे कॉमन रीजन होता है स्ट्रेस और एंजाइटी। इसके अलावा पुअर स्लीप पैटर्न, एक्सेसिव स्क्रीन टाइम, बच्चों के टीथ का अलाइनमेंट प्रॉपर ना होना, या फिर माउथ ब्रीदिंग या फिर स्नोरिंग करना, और हाइपर एक्टिव चाइल्ड लाइक इन ADHD और ऑटिस्टिक बच्चों में टीथ ग्राइंडिंग एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। पेट में कीड़े होने की वजह से भी बच्चे टीथ ग्राइंडिंग करते हैं, बट नॉट एवरी टाइम। तो पेरेंट्स, करना क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट, स्ट्रेस को फाइंड आउट कीजिए, स्लीप पैटर्न इंप्रूव करना है, कट शॉर्ट स्क्रीन टाइम और बेड टाइम को फैमिली टाइम बनाना है। उस टाइम आप उससे बातें कीजिए, उसे स्टोरी सुनाइए और बच्चे को एक स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट प्रोवाइड कीजिए। याद रखें, ब्रुक्सिज्म एक सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन है। बहुत सारे बच्चों में एज के साथ अपने आप नॉर्मल हो जाता है, लेकिन अगर आपका बच्चा रोज दांत पीसता है, उसके दांत डैमेज हो रहे हैं, जॉ पेन बता रहा है, हेडेक बता रहा है और बहुत तेजी से खराटे लेता है, माउथ ब्रीदिंग करता है, तो आप अपने पीडियाट्रिशियन और डेंटिस्ट से जरूर मिलें। याद रखें पेरेंट्स, दांतों का पीसना हमेशा पेट में कीड़े होने की समस्या नहीं है, तो इसे इग्नोर ना करें। सेव दिस रील एंड शेयर विद ऑल पेरेंट्स।